जब भी हम लोग फॉर्क, बॉन, कॉर्न वो सारे वर्ड्स बोलते हैं तब वो सारे वर्ड्स में ओ आर लेटर्स और साउंड देता है। लेकिन जब भी हम वर्क, वर्स्ट, वरी, वर्म वो सारे वर्ड्स बोलते हैं वही वर्ड्स में ओ आर लेटर्स और साउंड नहीं देता, उसमें अर साउंड देता है। वो कभी सोचा है क्यों? क्योंकि जब भी कोई वर्ड में डब्ल्यू लेटर के बाद ओ आर लेटर्स आते हैं तो वो और साउंड की जगह वो अर साउंड देते हैं।